টিটাগড় লুমটেক্স জুট মিলে শ্রমিকদের বকেয়া পিএফ এর টাকা দেওয়া শুরু হলো ব্যারাকপুর পিএফ অফিস থেকে নিশিদিন হসপিটাল অর্থ সব নয় পরিষেবাই আসল কথা ঠিকানা রবীন্দ্রপল্লী কল্যাণী হাই রোড ওয়ার্ল্ডস মোড়ের নিকটে যোগাযোগ এইট সিক্স ওয়ান সেভেন এইট ওয়ান টু সেভেন সিক্স দু হাজার আঠারো সাল থেকে দু হাজার পঁচিশ সাল পর্যন্ত টিটাকল লুমটেক্স জুটমিল থেকে অবসর নেওয়া তিনশো পঞ্চাশেরও বেশি শ্রমিকের বকেয়া ছিল প্রভিডেন্ট ফান্ডের টাকা যে কারণে সমস্যায় এতদিন পড়তে হচ্ছিল জুট মিলের অবসরপ্রাপ্ত শ্রমিকদের মঙ্গলবার থেকে শুরু হলো সেই বকেয়া টাকা মেটানোর কাজ ব্যারাকপুর পিএফ অফিসে প্রথম দিন তিরিশ জনের টাকা মেটানো হয় ব্যারাকপুর পিএফ অফিস থেকে এই দিন পিএফ অফিসে উপস্থিত ছিলেন আইএনটিটিইউসি ওয়েস্ট বেঙ্গল জুট অ্যান্ড টেক্সটাইলের এক্সিকিউটিভ মেম্বার তথা টিটাগড় পৌরসভার দশ নম্বর ওয়ার্ডের পৌর পিতা শেষ সিং संवाद माध्यम मुखमुखी हुए शेष नारायण सिंह एवं प्रोविडेंट फंडे पर टीटागोर लुमटे प्राप्त श्रमिक विश्वरूप पीएफ का मसला जो है 2018 से 25 का मसला था और था, आज का जो लड़ाई हुआ हमारे सोमनाथ जी हमारे प्रिय उनको बोला जाएगा कि ऐसा नेता खोजने से भी नहीं मिलेगा जो पीएफ के लेके और मजदूरों के लेके चिंतित थे किसी तरह पेमेंट उन लोग रुका हुआ पेमेंट हो और पेमेंट हुआ आज के दिन जो है आज से शुरुआत हुआ ये, ये तीन सौ उनहत्तर आदमी का पेमेंट है तो आज जो है पेमेंट तीस तीस आदमी से ऊपर ही पेमेंट आज होगा पेमेंट चल रहा है लेकिन बहुत कुछ लोग ऐसे थे कि चाहते थे कि ये पेमेंट ना हो मिल लफड़ा में चला जाए और आज उनका मुंह काला हुआ ये सोमनाथ जी का देन है ममता बनर्जी का देन है कि मजदूरों को ममता बनर्जी जो है वो तो सोचती है कि ये जो है गरीब लोग खटते हैं इनका जो है पीएफ का पैसा मिलना चाहिए उसका दायित्व तो सोमनाथ जी को दी दीदी दी, दी है और सोमनाथ जी उस दायित्व तो को खड़ा उतरे हैं और हम लोग को दायित्व तो सोमनाथ जी दिए थे कि आप लोग देखिए जो हमको दायित्व मिला आई एन टी सी चार कमेटी एगिक्यूटिव कमेटी मेंबर हमको बोले थे कि आपको लूम टैक्स देखना है हम देखें और मजदूरों का पेमेंट आज से शुरुआत हो गया पी का मिल मिल चालू है मिल चालू है कुछ लोग सवार्थी लोग जो है मिचिल निकाले बोले कि मालिक चेंज करो कोई बोलता है कि पीएफ नहीं मिलता है हम लोग एक ही बात बोले कि आप शांतिपूर्वक रहिए पीएफ नहीं मिलता है तो उसके बाद आठ दस आठ दस बरस से जो पीएफ बाकी था वो पेमेंट नहीं हुआ था लेकिन सोमनाथ जी के दया दृष्टि बोलिए सोमनाथ जी एक लड़ाकू नेता है उनका द्वारा पेमेंट आप लोग का होगा आप धारे बना के रखिए लेकिन आज ये साबित होता है कि सोमनाथ जी बहुत से लोग का मुंह काला कर दिए लोग चाहते थे कि टीटागढ़ जूट मिल लूम टैक्स जो है ना चले पीएफ ना मिले इसके लेकर बहुत आंदोलन करने का षडंत रचा गया लेकिन आज उनका आंदोलन फेल हो गया और पीएफ मजदूरों का चालू हो गया अभी जो रनिंग जो कर्मचारी काम कर रहा है उसका पीएफ जमा पड़ रहा है हाँ कंट्रीब्यूशन तो ये देखिए ऑनलाइन पीएफ जो है ये देखने का चीज है ऑनलाइन ऑनलाइन जो है मारिए सब मालूम हो जाएगा कि पीएफ जमा हो रहा है कि नहीं लेकिन कुछ लोग जो है हवा उड़ा देते हैं कि पीएफ जमा नहीं होता है एस आई जमा नहीं होता है लेकिन ये चीज देखने का चीज़ है ये सबका मैसेज सबके पास चला जाता है कि पीएफ जमा हो रहा है कि नहीं हो रहा है एस आई जमा हो रहा है कि नहीं हो रहा है ये हमारे ऊपर के नेत्री जो ममता बनर्जी जो है इसके ऊपर स्टीक भाव से ध्यान दी है कि कोई भी मजदूर সোমনাথ শাম দুজনের জন্য আমাদের পি এফ এর সমস্যাটা মিটেছে এবং আমরা পি এফ অফিসে এসে আমরা আমি দু হাজার কুড়িতে রিটায়ার করেছি আমি হ্যাঁ খুবই আনন্দ লাগছে এইটা নিয়েই তো আমাদের ঝামেলা ছিল হ্যাঁ একটা টেনশন এতদিন কাজ করে পি এফ টা পাইনি হ্যাঁ সমস্যাটা মিটে গেল এবার আস্তে আস্তে নিশিদিন ডায়াগনস্টিক সেন্টার এ কমপ্লিট ডায়াগনস্টিক সলিউশন আমাদের ঠিকানা একশো চুয়াল্লিশ বাই এক সেন্ট্রাল রোড আনন্দপুরি ব্যারাকপুর কলকাতা একশো আমাদের যোগাযোগ নাইন সাধ্যের মধ্যে স্বপ্নের ফ্ল্যাট খুঁজছেন লাবণ্য গ্রুপের পক্ষ থেকে ব্যারাকপুর হরিসভা মন্দিরের নিকটে সোনা ঝুড়ি আবাসন থাকছে লিফট টপ ফ্লোর সেট জিরো পার্সেন্ট জিএসটি এছাড়াও থাকছে ব্যাংক লোনের সুব্যবস্থা ফ্ল্যাট বুকিং চলছে আমাদের যোগাযোগ সেভেন টু সেভেন এইট টু ডবল জিরো ফোর ফাইভ সিক্স